घुटनों में दर्द होना या उनमें आवाज़ आना, आपका घुटना घिस रहा है। जी हाँ, अगर आपको आपके घुटनों में से आवाज़ आती है या फिर आपको उनमें से दर्द होता है, अकड़ाहट रहती है, उठने-बैठने में दिक्कत होती है, स्टेयर्स चढ़ने में दिक्कत होती है, तो हो सकता है कि आपके जो कार्टिलेज हैं, जो जॉइंट्स के बीच में जो एक कवरिंग होती है, अगर वो घिसने लगी है, तो आपको यकीनन ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या बन रही है। ऐसी कंडीशन में हम लोग ग्लूकोसामाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो नेचुरली आपके कार्टिलेज को बनने में आपकी सहायता करता है। ये इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये कोई स्टेरॉइड नहीं है। हाँ, थोड़ा धीरे-धीरे काम करता है, लेकिन ये असरदार है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी परेशानी से बच सकते हैं। वीडियो को उन लोगों से टैग कीजिए जो इस बीमारी से ग्रस्त हैं और मेडिकल ज्ञान को फॉलो करते रहें ताकि इस तरह की मैं वीडियो आप तक और पहुँचाता रहूँ। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।